हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपने लैपटॉप या कंप्यूटर के साउंड प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे। होता क्या है फ्रेंड्स, जैसे कि आप ऑडियो वीडियो कुछ भी सुनते रहते हैं और सुनने के बाद आप कभी क्या करते हैं कि अपने हेडफोन को, ये जैसे कि हेडफोन आप देख रहे हैं, इस हेडफोन को अपने कंप्यूटर में जब लगाते हैं तो जो आपका ओरिजिनल जो आपके लैपटॉप का जो साउंड होता है, जो लैपटॉप के स्पीकर से जो आवाज़ आती है, वो जैसे हम इसमें लगाते हैं यहाँ पे, और इसमें जैसे हेडफोन लगाते हैं तो हेडफोन लगाने के बाद ये बाय डिफ़ॉल्ट जो है, ये बाय डिफ़ॉल्ट आपको मोबाइल के हेडफोन का जो आवाज़ होती है उतना आवाज़ पकड़ लेता है और आपका जो लैपटॉप का आवाज़ होता है वो कम हो जाता है। तो इसको आप कैसे सही करेंगे, तो इसी चीज़ को हम बताने वाले हैं। तो आपको करना क्या है फ्रेंड्स, तो करना यह है कि सबसे पहले तो आप जैसे कि आप कोई वीडियो यूट्यूब पे चलाएंगे या अपने लैपटॉप में कोई ऑडियो वीडियो चलाएंगे तो आप देखेंगे कि लैपटॉप में जो वीडियो चल रही है उसकी जो साउंड जो सिस्टम होती है, साउंड को आप पूरा करेंगे, फुल कर देंगे, तब पर भी आवाज़ नहीं ज़्यादा हो रही है। तो फिर आप इसको कैसे करेंगे, तो इसी चीज़ को हम बताने वाले हैं। तो आपको करना क्या है, आपको करना यह है कि ये यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये विंडो देख रहे हैं, तो विंडो पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सेटिंग मिलेगी। तो सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो सेटिंग पे क्लिक करते ही सबसे ऊपर आप देख रहे हैं सिस्टम का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको सिस्टम पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सिस्टम पे क्लिक करते हैं और इसके बाद यहाँ पे आपको ब्राइटनेस कम करने का है, यहाँ पे साउंड का है, डिस्प्ले है, तो आपको साउंड पे क्लिक करना है। और जैसे आप साउंड पे क्लिक करेंगे तो आपकी साउंड की ऑप्शन खुल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मास्टर वॉल्यूम, तो ये देखिए यहाँ पे कितनी कम हो गई हुई है, फुल नहीं है, इसीलिए इसकी आवाज़ कम आ रही है। तो इसको आपको यहीं से करना होगा सही पूरा। तो यहाँ पे हम चलिए हम इसको फुल कर देते हैं, और जैसे हम फुल करते हैं और फुल करने के बाद आपकी आवाज़ फुल सुनाई देगी आपके लैपटॉप में। जो लैपटॉप की स्पीकर होती हैं वहाँ से आपकी फुल साउंड सुनाई देगी। इस तरह से आप अपने लैपटॉप के साउंड के प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं। तो गाइज़, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो ज़रूर आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, ताकि इस तरह की और भी वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो गाइज़, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइज़ बाय बाय।